يا الله صاحب نے تو ایسے گلاٹی ماری ہے یہ کچھ زلزلہ نہیں آیا بھائی پریشان نہیں ہو یہ منصور صاحب پانی میں گئے ہیں ادھر تو مینگو پارٹی شروع بھی ہو گئی ٹھنڈے ہیں صحیح برف نہیں ملی آج برف پڑی ہم نے کوشش کیا مل جائے ہم اور یہاں پر بریڈ کے سلائس کٹ ہو گئے اور میں فٹافٹ سے بناتی ہوں اس کا بیٹر اور جا رہے ہیں جی آج مینگو پارٹی پول پارٹی مٹا کٹا منہ لگ رہا ہے سوجا واپس ہو کے اٹھ آئی ہے یہ اور کہتی ہے میرے منہ نے لو مٹو لگ رہا ہوں کل ہے جی پول پارٹی اور میں جا رہی ہوں منصور کے ساتھ ابھی کچھ لینے کے لیے کیونکہ کل کچھ بنا کے جائیں گے تو آیا میں دودھ والا چلو میں دودھ والے کا بول دوں پھر چلتے ہیں تو میں نے سوچا کہ میں بریڈ لے آؤں سینڈوچ وغیرہ بنانا ہے کل بچوں دودھ لے لو دودھ والا ہے بھرا جو دودھ لے لو ہم لوگ جا رہے ہیں چلو جی کل کی پریپریشن کرتے ہیں اور لے کر آتے ہیں سامان اور پھر آ کے بناؤں گی سینڈوچ ہاں جی تو ہم لوگ بائک پہ نکل چکے ہیں تھوڑا بہت سامان لے کے آتے ہیں موسم گرم ہے اچھی خاصی گرمی ہو رہی ہے بٹ بائک پہ ہوا لگتی ہے تو مزہ آتا ہے السلام علیکم جی کیسے ہیں آپ سب لوگ جیسا کہ آپ نے سنا ہم لوگ جا رہے ہیں پھر سے پول پارٹی پر اور مجھے کچھ گروسری لینی تھی تو بس وہ لینے کے لیے بالکل گھر کے قریب ہی ایک سٹور تھا تو وہاں آ گئی تھی تو یہاں سے کچھ ضروری سامان لیں گے کیونکہ کل جا رہے ہیں پول پارٹی پہ تو ہمیں لینا ہے کچھ سامان میں نے بنانے ہیں سینڈوچز تو آپ لوگ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ بھائی کیا ہو گیا ان بندوں کو ان لوگوں کو کہ روز ہی یہ پول پارٹی پہ جا رہے ہیں تو بھائی ایسا ہے کہ جس کو لگتا ہے نا کہ ہم بہت زیادہ پول پارٹی انجوائے کرتے ہیں تو وہ ذرا ملتان آئیں اور یہاں کی شدید گرمی کو ذرا محسوس کریں اس کے بعد میں پوچھوں گی کہ پول پارٹی پہ ہم لوگ کیوں جاتے ہیں اور یہاں پر جو چکن ہے میں نے نمک مرچ اور لہسن ڈال کے اس کو اچھے سے بوائل کر لیا ہے اب اس کو کروں گی شریڈ اور پھر بنائیں گے سینڈوچز ٹھیک ہو گیا چلو رات کو سامان تو میں لے کر آ گئی تھی پھر اس کے بعد میں کچھ بھی شوٹ نہیں کیا گھر آ کے سو گئی تھی اور ابھی بنانے لگے ہیں ملائکہ اور میں سینڈوچ یہ ہے سینڈوچ بریڈ اور باقی سامان بھی میں نکالتی ہوں پھر فٹافٹ سے ابھی یہ گرم ہے وہ ٹھنڈا ہونے دیں گے تھوڑا پلیٹ میں نکالتی ہوں پھر اس کو کیونکہ ہڈی والا چکن بھی بیچ میں ہے نا اس کو شریڈ کرتی ہوں ابھی آپ کو سینڈوچ بنا لیتی ہوں یہ کھا لو ٹھیک ہے نہیں رائس گرم کرتے ہیں تو اس کو میں نا پھر چاپر میں چاپ کر لوں گی ہڈیوں سے الگ کر کے نا تو چاپر میں ایک دفعہ گھما دیں گے تو بڑا اچھا سا ہو جائے گا اور سینڈوچ بناتے ہیں اور بوائل انڈے ڈالیں ہم لائکا بتاؤ نہ ڈالیں ڈال لیں اچھے لگتے ہیں ویسے ہے نا ابلے ونڈے بھی ڈال لیتے ہیں جی اور یہاں پر بریڈ کے سلائس کٹ ہو گئے اور میں فٹافٹ سے بناتی ہوں اس کا بیٹر اور جا رہے ہیں جی آج مینگو پارٹی پول پارٹی تو کھانا وانا سب کھا کے جائیں گے میں آج کچھ بھی نہیں بنا رہی کیونکہ سالن رائس کل میں نے بنایا تھا بہت سارا کھانا تو آج ہم وہی لیفٹ اوور ہی کھائیں گے ٹھیک ہے اور ساتھ میں ہم راستے میں سنیکس اور یہ سینڈوچز اور کچھ چیزیں جوس وغیرہ لے لیں گے ڈرنکس وغیرہ تو بس کافی ہو جائے گا کیونکہ بھابھی لوگ بھی آ رہے ہیں بھابھی کے ساتھ اور بھی فیملی ہے ماموں کی فیملی بھی ہے تو پھر انشاءاللہ سب کھاتے پیتے رہتے ہیں آم بھی ہوتے ہیں بہت کچھ رہتا ہے نا پھر ضرورت نہیں ہے ایکسٹرا کچھ لے جانے کی کیونکہ کھایا نہیں جاتا پھر اور ضائع ہو جاتا ہے تو بس اس لیے کھانا لے کر نہیں جا رہے آج بس تھوڑے سے سینڈوچ وغیرہ لے کے جاتے ہیں تو مزے کے لگیں گے چائے بنانی ہے نا آج بھی ملائکہ مٹا کٹا منہ لگ رہا ہے سوجا واپس ہو کے اٹھ کے آئی ہے یہ اور کہتی ہے میرے منہ نے لو مٹو لگ رہا ہوں چلو میں نے کہا آ جاؤ میری ہیلپ کرا دو فٹافٹ سے یہ ذرا اچھے سے کٹ کر لیتی ہے سلائسیز کباب کھانے ہیں ابھی چاولوں کے ساتھ تو نکال لو پھر گرم کر لو اور یہ ہے میرا چکن اس کو میں کرتی ہوں اب ٹھنڈا ہو گیا یہ بالکل نا اس کو اب الگ کرتے ہیں ہڈی سے اور ہلکا سا چاپر میں نا گھما لوں گی کیونکہ ہاتھوں سے ابھی توڑنے کا دل نہیں کر رہا گرمی بھی بہت لگ رہی ہے اس کو چاپر میں ہلکا سا چاپ کر لیں گے تو یہ بڑا مزے کا اچھا سا مطلب سیٹ ہو جائے گا پھر اس کو مایونیز وغیرہ میں جس طرح ڈالتے ہیں ابلے انڈے بھی میں نے بھی کرنے ہیں انڈے نکالتی ہوں وہ بھی بوائل کرتی ہوں تو چلیں جب بنتے ہیں سینڈوچ تو پھر آپ کو دکھاتی ہوں اور بھوک لگی ہے ابھی میں چاول گرم کر رہی ہوں میں نے کل بیف پلاؤ جو ملائکہ نے کل بنایا تھا آپ نے دیکھا ہوگا میرے کل کے ولاگ میں تو ادھر جو ہے وہ والا پلاؤ رکھا تھا ابھی وہی کھا رہے ہیں ہم گرم کر کے تو پھر اس کے بعد یہ سارے کام کرتے ہیں اور یہاں پر جی ہمارا مزیدار چکن مایو جو ہم نے سینڈوچ بنانے ہیں اس کا بیٹر ریڈی ہے تھوڑا سا اس میں چیڈر چیز بھی ایڈ کیا ہے اور انڈے ہم نہیں ڈال رہے ہیں انڈے اسکپ کر رہے ہیں مرضی آپ ڈالیں یا نہ ڈالیں کہ گرمی ویسے بہت ہے تو میں نے انڈے ذرا
अवॉइड करते हैं, बस ये ठीक है। ये मैं रेडी है बिल्कुल, अब इसको फिल करेंगे और बस सैंडविच बना लेंगे। और ये है हम माँ बेटी का नाश्ता, मज़ेदार बीफ पुलाव और साथ चिकन कबाब। ये वही पुलाव है जो मलाइका ने कल बनाया था, बहुत यम्मी बनाया था, मज़ा आ रहा है, अभी भी खाने का मज़ा आ रहा है। चले चलो थोड़ा सलाम भी कर दो। मैंगो पार्टी। तो जी यहाँ पर हम लोग घर से निकल रहे थे और पूरी फैमिली जा रही थी। अब आप सोच रहे होंगे कि रात के टाइम, क्योंकि हमेशा हम पूल पर जाते हैं डे में, तो ये हमारा फर्स्ट टाइम है कि हम लोग रात में हम लोग पूल पर आए हैं। और मौसम अच्छा था, गर्मी रात के टाइम इतनी नहीं थी, लेकिन हब्स था क्योंकि बारिश हुई है अभी एक दो दिन पहले, तो जिसकी वजह से काफ़ी हब्स हो रखा था, बिल्कुल मतलब हवा बंद थी। तो बस जब हम पूल पे पहुँचे, ये है एक बहुत ही प्यारा फार्म हाउस जो आप लोग मेरे पिछले व्लॉग्स में भी एक दो दफ़ा देख चुके होंगे, दिन में मैं आपको दिखा चुकी हूँ, बड़ा खूबसूरत है, माशाल्लाह ग्रीनरी बहुत है। और ये फार्म हाउस हमें बहुत पसंद है, हम एक दो जगह पहले भी गए हैं, चेंज किए हमने थोड़ा सा फार्म हाउस, बट हमें वहाँ मज़ा नहीं आया। ये वाला फार्म हाउस जो है हमारा बड़ा फेवरेट है। तो जैसे ही हम लोग पहुँचे तो यहाँ पर सफाई का काम चल रहा था और हम एक घंटा यहाँ पर वेट किया हम लोगों ने, जब तक सफाई नहीं होती। पूल का पानी सारा ये लोग निकालते हैं, बिल्कुल अच्छे से वॉश करते हैं पूल को, फिर उसके बाद रिफ़िल करते हैं, तो ये मतलब आप दोबारा जाकर पूल पे इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर जी हमारी पूरी फैमिली, मामू की फैमिली माशाल्लाह आई हुई थी, भाई थे, भाभी, बच्चे, हमारी फैमिली, बस अब हम तीन फैमिलीज थी। तो जो ये मेरे भाई हैं ना जो मेरे साथ बैठे थे, इनको बड़ा शौक होता है अभी पूल पे जाने का, हमेशा ये क्या करता है बुक कर लेता है और हमें कॉल करता है कि चलो जी पूल पे जाना है और रेडी हो जाओ। तो यहाँ पर भी ऐसे ही हुआ, इस दिन भी सब ने पहले से इन लोगों ने प्लान कर रखा था, हमें इन्होंने कुछ टाइम पहले बताया, वन नाइट पहले, एक रात पहले, लास्ट नाइट में गई थी लेने के लिए सैंडविच वगैरह बनाने का सामान, तभी मुझे कॉल आई कि आप लोग जो है ना कल पूल पर आ रहे हैं, मैंने बुकिंग करा ली है। तो बस यहाँ पर आए, सफाई हो चुकी थी। ये छोटे छोटे जो बच्चे दिख रहे हैं ना, ये मेरे कज़न के बच्चे हैं, माशाल्लाह बहुत प्यारे, इतने क्यूट बच्चे हैं ये, और इतना को इन्होंने हल्ला गुल्ला किया, अभी पानी भरना स्टार्ट ही हुआ था और ये बच्चे पहले ही पूल में उतर गए। बच्चे इतने गर्मी के सताए हुए थे कि दोपहर से ही मुझे पता लगा कि बच्चे ज़िद कर रहे थे कि अभी जाना है, अभी जाना है। अब आप खुद सोचें कि इतनी गर्मी मुल्तान में पड़ रही है कि बच्चे बेचारे भी परेशान हैं गर्मी से, और मुझे बता रहे थे मेरे मामू के बेटे भी और भाई भी कि बच्चे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे और गर्मी वाकई ही मुल्तान में बहुत पड़ी है। तो बस इसकी वजह से हमारा बस यही हमारी तफरी होती है कि हम जाकर इस फार्म हाउस पे जाके इंजॉय कर लेते हैं। और यहाँ पर जो हमारे मैंगो हैं वो भी हमने ठंडे ठंडे पानी में डिप कर दिए हैं, और ये वो सैंडविच हैं जो मैं बना के लाई हूँ घर से। उस टाइम पे फटाफट से मैंने फिलिंग की और मैंने इसको पैक कर लिया क्योंकि टाइम नहीं था, हमें फ़ौरी तौर पे घर से निकलना था। और यहाँ पर बच्चों की ट्यूब्स रखी थी तो बच्चे बड़ा शोर कर रहे थे, मैंने कहा चले उनको ट्यूब पकड़ा देती हूँ, जैसे ही पानी थोड़ा ऊपर आएगा तो फिर बच्चे ट्यूब के साथ इंजॉय करते हैं क्योंकि पानी काफ़ी गहरा हो जाता है। अभी तो पानी बिल्कुल ही थोड़ा था और मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं थी, मैं बिल्कुल भी पूल में नहीं गई। तो बस यहाँ पर मैंने मंसूर से बोला कि दूध हम लोग घर से लाए थे और ये कच्चा था, तो जब हम जाते हैं ना तो हम चाय ज़रूर बनाते हैं वहाँ पे फ्रेश वाली, तो बस यहाँ पर मैंने कहा कि दूध को बॉईल कर लेते हैं पहले, फिर जब दिल चाहेगा तो हम लोग चाय बना लेंगे। और यहाँ पर लाए थे मंसूर बहुत ही मज़ेदार से ये टेस्टी वाले बिस्किट। और ये देखें जी यहाँ पर जनाब मामू की फैमिली, भाभी और हम मिलकर हम लोगों ने इतना कुछ अरेंज कर लिया था ना, मैं बिस्किट और सैंडविच बना के लाई थी और लेज़ वगैरह बच्चों के लिए जूस, ये चीज़ें थी। और माशाल्लाह मामू की फैमिली जो थी ये माशाल्लाह पास्ता था, वाइट सॉस पास्ता बहुत टेस्टी बना हुआ था, साथ में निम पॉपकॉर्न थे, पापड़ थे, और ये चिकन ब्रेड बना कर आई थी सारी लड़कियाँ, माशाल्लाह बहुत कुछ खाने के लिए हो गया था। और जो मेरी भाभी थी ना उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त बिरयानी बनाई थी, चिकन बिरयानी, ये तो बहुत टेस्टी थी सच में, इतनी मज़ेदार बनी हुई थी ना। इधर पॉपकॉर्न खाए जा रही है, पापड़ खाए जा रहे हैं, पॉपकॉर्न। अभी पूरी तरह नहाया नहीं है मेरा भतीजा और इधर इसको भूख लग गई है, ये देखो जी इधर मजेदार चीजी चीजी मैक्रोनी, मैं भी टेस्ट करूं, पहले टेस्ट करके देखो। आहा हा मजेदार, तो बहुत मजे के है ना, खा लेगा फिर भी बहुत मजे के बने हैं।
वाह, इधर तो मैंगो पार्टी शुरू भी हो गई। ठंडे हैं? सही है, बर्फ नहीं मिली आज। बर्फ पड़ी, हमने कोशिश किया मिल जाए हमें, लेकिन मिली नहीं है। मुझे भी काट दे मंसूर, एक दिल कर रहा है मेरा भी चखने को मीठा मीठा। हम कोई मीठा हो तो वो देना। ओके धन जी, मैं ढूंढ के दूंगा। ठीक हो गया। और यहाँ पर मंसूर साहब थोड़ी देर पानी में नहा के बाहर आ गए थे, क्योंकि अभी पूल पूरी तरह फुल नहीं हुआ था। जब ये फुल हो जाएगा फिर ये लोग जाके स्विमिंग करेंगे। और यहाँ पर सारा बूफे भी लग चुका था और खा भी चुके थे सब। सब लोग मज़े से इंजॉय भी कर रहे थे। हाँ जी, हाँ जी, बाहर आ गए। हाँ जी, ठंड लग रही है, फुल नहीं हुआ ना अभी। हाँ, अभी पानी फुल नहीं हुआ, फुल हो जाए ना फिर। आपके कैमरे के रेनबो नजर आ रहा है, वो ऐसे होता है, लाइट ऊपर बल्ब चल रहा है ना यहाँ पे, इसकी वजह से प्रॉब्लम होती है। हाँ भाई, आ गया भाई। ओए होए होए, कैसी चल रही है? अच्छी बॉडी लग रही है खाने से, वीडियो में डोले शोले अच्छे लग रहे हैं। क्या बात है, दो महीने हो गए, दो महीने भी पूरे नहीं हुए जिम जाते हुए। तीन महीने हो गए बाबा। तीन महीने, दो महीने, दो महीने भी पूरे। तीसरी, दो महीने, दूसरी दी है, तीसरी दी है, दूसरी, मुझे भी अच्छी तरह पता है। मुझे फिर भी बॉडी बन गई है, बॉडी बन गई है, दो महीने बॉडी बनाई। हाँ, स्विमिंग करो ना, स्विमिंग बजाएगा ये, देखो वाह जी वाह। जिम में आता है मानी मामू, जिम में थोड़े जिम में आता है बॉडी बिल्डर जो रोटी खा के बॉडी बिल्डिंग बना रहा है। अच्छा, चार साल हो गए ना को डोले ना कुछ, कहते चार साल से लगा हुआ हूँ। यारे कहते हो आप क्या खाते हो? मैंने कहा दो महीने नहीं हुए पूरे, रोटी रोटी खाता है दो महीने नहीं हुआ। मैंने कहा तू क्या खाते रोटी? मैं दब के खा रोटी। चलो जी, चलो हम बिरयानी इंजॉय करते हैं। बड़ा सैंडविच सारे खत्म हो गए, ये एक बड़ा पता नहीं किसके नसीब का। आम शाम भी खत्म, पॉपकॉर्न भी खा ली, अब चावलों की बारी। अच्छे हैं, बिरयानी बहुत मजे की बनी हुई है, टेस्टी बहुत है, बहुत है मामू। रायता शायद नहीं बनाया, पानी इतना ज्यादा फुल कर दिया कि बाहर आने लग गया। इधर देखो जरा। हाँ जी, थके नहीं हो अभी? काम है अभी, तो गुस्सा भी हूं। अच्छा, ये तो अभी बेचारे कहते हैं हमें अभी घुसे हम। गाइस पानी बहुत ज्यादा, हम डूब रहे हैं गाइस। गाइस ये बाप बेटा, हे प्रभु, इधर देखो जरा, हे प्रभु, हे हरि राम, ये क्या हुआ? कहते पानी बहुत ज्यादा भर गया, हमने पानी बंद करवाया, पानी बंद करवाया है। ट्यूबों के बगैर जो है वो नहीं हो जा रहा। ये बोने सारे पूल गहरा है, और ये तो नहीं है, पूल गहरा नहीं है। अभी तेरी भी बात मंसूर साहब तो ऐसे बढ़ते थे, दरियाई घोड़ा तैर रहा होता। मैं एंजॉय मार रहा हूं। अच्छा एंजॉय है, मार कर रहा हूं धक्का दे। अच्छा, अब उधर चाहत चाहत वाला सलाम करो। सलाम अलैकुम। ओके लेडी, बताओ बदी क्या? इधर देखो जरा, इस जगह की बना के बड़ी प्यारी वीडियो बनेगी। कहाँ की? ये गली की। सब बनो पानी। या अल्लाह, मंसूर साहब ने तो ऐसे गुलाटी मारी है। ये कुछ जलसला नहीं आया भाई, परेशान नहीं हो, ये मंसूर साहब पानी में गए हैं। हाँ जी गाइस, गाइस पानी कम होने का नाम ही नहीं ले रहा। तो आपने भर जो बो दिया था, हमने थोड़ी नहीं, आप हो गया। देखो अब बाहर नहीं आ रहा, अब बाहर आना खत्म हो गया, अब कम हो रहा, वरना यहाँ से बाहर आने लग गया था, इस जगह से ना बाहर आ रहा था। और सुनाओ, ठीक हो? ठीक हूँ। भूख नहीं लगी? खाना वाना खाना है? कुछ चाय बनाओ। कुछ भी नहीं लगी, चाय पियेंगे थोड़ी देर तक, बनाते चलते हैं घर में, थक गए अभी से। तुम तो पूरी रात करने के मूड में थे यहाँ पर एंजॉय। मैं एक बजे चेंज कर लूंगा। अभी अभी तो 12 बजे है, अभी सुकून से एंजॉय करो। रात के 12 बजे आवाम सो रही है और हम पूल में नहा रहे हैं। हाँ जी। और जी, यहाँ पर मैं आ गई थी चाय बनाने के लिए, क्योंकि सब लोग नहा रहे थे तो अभी चाय पीने का दिल भी कर गया था, और हमारे पास अभी काफ़ी टाइम था। हम लोग वापस रात को 3 बजे घर आए थे, क्योंकि उन्होंने हमें एक्स्ट्रा टाइम दे दिया था। उन्होंने बोला कि भाई आप जब तक दिल चाहे आप यहाँ पर इंजॉय कर सकते हैं, जब आपने जाना हो आप चौकीदार को बता दीजिएगा और उसके बाद आप चले जाइएगा। तो बहुत थक गए थे, बच्चे तो निकलने का नाम ही नहीं ले रहे थे। बस यहाँ पर हम लोगों ने खा पी लिया, बच्चों ने इंजॉय किया,
आई होप आपको मेरा आज का ये छोटा सा व्लॉग पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया करे तो लाइक कर दिया करे, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। और मुझे अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट्स करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी इतनी प्यारी यूट्यूब फैमिली आहिस्ता आहिस्ता बड़ी होती जा रही है, जिसके लिए मैं बहुत खुश हूँ। और आप सब लोग मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें।